हाय दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, अब हम बात करेंगे बहुत पॉपुलर, बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाला शानदार प्रोडक्ट, स्कूल प्रोडक्ट ऑलडे टैबलेट्स के बारे में हम बातचीत करेंगे। दोस्तों, फुल रिव्यू करेंगे, यानी किन समस्याओं को ठीक करने में इसका इस्तेमाल करते हैं, इसका डोज क्या है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या है, इस बारे में हम बातचीत करेंगे। दोस्तों, फुल रिव्यू करेंगे। दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर है तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि मेडिसिन के मुताबिक, स्किन केयर के मुताबिक हमारे आने वाले हर वीडियो आप देख सके। चलिए दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करेंगे। सबसे ज्यादा कॉमनली ये ऑलडे टैबलेट का इस्तेमाल, उपयोग बहुत सारे समस्याओं को ठीक करने इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, जैसे कि एलर्जी की समस्या को ठीक करने के लिए, और एलर्जी के कारण आने वाले खुजली की समस्या को ठीक करने के लिए, और एलर्जी के कारण आने वाले छींक की समस्या को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और एलर्जी के कारण आने वाले सर्दी खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और कभी कभार नाक से पानी बहने की समस्या को ठीक करने के लिए और आंखों से पानी बहने की समस्या को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और आंखों के अंदर आने वाले रेडनेस को, जलन को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और फंगल इन्फेक्शन के कारण होने वाले खुजली की समस्या को ठीक करने के लिए फंगल मेडिसिन के साथ इसको भी इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और कभी कभार कुछ टैबलेट्स लेने की वजह से, कुछ दवाई लेने की वजह से और हमारे बॉडी को सूट नहीं होने की वजह से आने वाले रिएक्शन की समस्या को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और स्किन रैशेस के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, स्किन रेडनेस के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। बहुत यूजफुल प्रोडक्ट है दोस्तों, बहुत जाने माना प्रोडक्ट है, आपके पास के मेडिकल स्टोर से आपको बहुत आसानी से मिल जाता है दोस्तों। कुल मिला के इसका इस्तेमाल सर्दी खांसी के लिए, एलर्जी के लिए, एलर्जी के कारण आने वाले खुजली की समस्या को ठीक करने के लिए, छींक की समस्या को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, और फंगल के इन्फेक्शन के कारण होने वाले खुजली की समस्या को ठीक करने के लिए, नाक से आंखों से बहने वाले पानी की समस्या को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। जिसकी उम्र 12 साल से ज्यादा है वो इसको सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, खाना खाने के बाद, और जिसकी उम्र 5 साल से ज्यादा है और 12 साल से कम है वो इसको हाफ टैबलेट ले सकते हैं दोस्तों, सुबह शाम खाना खाने के बाद। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में, जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है दोस्तों। बहुत रेयर, कभी कभार आपको कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं दोस्तों, बहुत कम देखने को मिलते हैं। वो है आपको नींद आ सकती है, आपको कभी कभार आपको डिजीनेस भी हो सकता है, और कभी कभार आपको थकान हो सकती है, आपको खांसी हो सकती है, और कभी कभार ड्रेनेस ऑफ माउथ यानी मुंह सूख जाता है, कभी कभार सर दर्द भी हो सकता है, कभी कभार डायरिया भी हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपको ये टैबलेट इस्तेमाल करने के बाद इस तरह के कोई साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं तो आप इसको इस्तेमाल करना तुरंत बंद कीजिए और अपने डॉक्टर के साथ जाकर जरूर कंसल्ट कीजिए दोस्तों। दोस्तों, इसकी प्राइस के बारे में अगर हम बात करेंगे तो दोस्तों इसकी प्राइस है 16 रुपए इसकी प्राइस है दोस्तों, 16 रुपीज इसका प्राइस है, 16 रुपीज 76 पैसे इसका प्राइस है दोस्तों। और दोस्तों, इसको बनाने वाली कंपनी है दोस्तों SH फार्मा बनाती है दोस्तों, एक अच्छी कंपनी है, और इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला मेडिसिन है दोस्तों वो है सिट्रीन हाइड्रोक्लोराइड इस्तेमाल किया गया है दोस्तों, एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है दोस्तों। दोस्तों, आखिर में आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बाय, सी यू, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।